आप दिल्ली से हैं और ढूंढ रहे हैं एक भरोसेमंद शॉप जहां पर अपना लैपटॉप ठीक करवाया जाए, तो शॉप की लोकेशन है 114 मेघदूत टावर, जो कि है फर्स्ट फ्लोर नेहरू प्लेस में। हम लोग अपने साथ 3 डेड लैपटॉप्स लेकर गए थे। एक का स्क्रीन डैमेज था, सेकंड का पूरा कंप्लीटली बॉडी डैमेज थी और तीसरा टर्न ऑन ही नहीं हो रहा था क्योंकि उसका मदरबोर्ड इशू था। भाई ने हमें थोड़ा इंतजार करने के लिए कहा और हमारे सारे लैपटॉप्स फिक्स कर दिए। हम लोगों को एक्सपेक्टेड था कि करीबन 10,000 से ज़्यादा का खर्चा आना चाहिए क्योंकि 3 लैपटॉप फिक्स कराने थे, वो भी इतनी प्रॉब्लम्स के साथ। बट हमारा टोटल बिल आया सिर्फ 4,850 रुपये। तो ये वीडियो को कीजिएगा शेयर ताकि कोई भी परेशान जिसको अपना लैपटॉप ठीक कराना है वो भी भरोसेमंद और अच्छी जगह से वो इनसे कॉन्टैक्ट कर पाए।